नमस्कार, आप देख रहे हैं 4 PM और मैं हूं आपके साथ निधि मिश्रा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पूरे एक्शन में है। जब से उन्होंने 2.0 में जो अपना दूसरा कार्यकाल है उसको संभाला है, जिस तरह से उनकी कार्यशैली पहले भाग में रही है उसी प्रकार से, और हो सकता है ये भी कह सकते हैं कि शायद उससे ज़्यादा गर्मजोशी से इस बार कार्य कर रहे हैं। और इस बार जिस तरह से तबादले, सस्पेंशन और लगातार उनकी जो कार्यशैली, क्योंकि जो उनका एक कार्य करने का जो तरीका है, एक स्ट्रिक्ट, बड़ी ही मजबूती से, बहुत ही स्ट्रिक्ट तरीके से वो जितने भी अपने फैसले हैं, जितने भी अपने निर्णय हैं वो ले रहे हैं। ऐसे में उन्होंने गोरखपुर में संबोधन के दौरान अपनी जितनी भी अपनी कार्य करने की जो तरीका है और क्या कुछ हो रहा है, किस तरह से उत्तर प्रदेश पर लगाम लगाना है, क्योंकि लगातार यहाँ पर जिस तरह से दंगाइयों के लेकर जिस तरह से आक्रोश बढ़ रहा था, कि मतलब कि दंगाई लगातार देखे जा रहे थे और जो क्राइम का जो एक ग्राफ है वो लगातार बढ़ता जा रहा था, उस पर लगाम लगाई है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने। और इसको बताया भी है, किस तरह से बताया ये भी हम आपको बता दें कि उन्होंने बताया कि प्रदेश में जो दंगे वाले लोग थे, तो जो दंगई थे वो खत्म हो चुके हैं। और इसके साथ साथ आपको बता दें कि जहां पर एक और कुछ समय पहले अजान बनाम हनुमान चालीसा का मुद्दा लगातार तूल पकड़ रहा था, ऐसे में जगह जगह लोग अलग अलग अपनी अपनी प्रतिक्रिया दे रहे थे कि अजान जिस तरह से लाउड स्पीकर पर होती थी तो हनुमान चालीसा भी होनी चाहिए। ऐसा तमाम तरीके का विवाद चल रहा था, लेकिन मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दो टूक बात कह दी कि भाई देखिए, लाउड स्पीकर पर आप अजान चलाइए, चाहे हनुमान चालीसा चलाइए, लेकिन अपने परिसर के अंदर चलाइए, मतलब उस जगह पर ही अनुमति होगी जहां पर वो आवाज़ जो है बाहर लोगों को दिक्कत ना करे। इसको लेकर भी योगी आदित्यनाथ ने कहा है, और कहा है कि उत्तर प्रदेश को जिस तरह से उत्तम प्रदेश बनाना है, विकास की ओर ले जाना है, उसकी भी जो कार्यशैली है, क्या कुछ योजनाएं हैं, क्या कुछ घोषणाएं हैं, क्या कुछ उन्होंने प्रगति की है उत्तर प्रदेश में, वो सब गिनाया है, क्या कुछ कहा है, आपको सुनवाते हैं। आजाद देखने होंगे जहां छोटी छोटी बातों को लेकर दंगा होता था, कुर्बानी को लेकर के दंगा होता था, सड़कों पे नमाज पढ़ने को लेकर दंगा होता था। आपने देखा होगा कुर्बानी को लेकर कोई विवाद नहीं हुआ, इस बार सड़क पे कोई नमाज नहीं, धर्मस्थलों से माइक उतर गए या उनकी वैल्यू कम हो गई। और मैं तो कहूंगा अगर आपके अगल बगल कोई किसी धर्मस्थल पर बहुत तेजी के साथ बजाने का कार्य, माइक को बजाने का कार्य कर रहा, नजदीकी थाने को इसकी लिखित सूचना देकर के मुख्यमंत्री कार्यालय को अवगत करवा दीजिए। आप देखेंगे वो स्वयं अपनी आवाज उस दायरे में आएगी जिस दायरे में उस आवाज को बोलनी चाहिए। किसी भी धर्मस्थल की आवाज उसके परिसर के बाहर नहीं आनी चाहिए। यह एक संकल्प हम सबका होगा, क्योंकि अगल बगल कोई भी बीमार व्यक्ति हो सकता है, बुजुर्ग हो सकता है, कोई नवजात शिशु हो सकता है, तेज आवाज उसकी बीमारी का कारण हो सकता है, उसके स्वास्थ्य पर प्रतिकूल असर डाल सकता है। किसी के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ करने की छूट किसी को नहीं दी जानी चाहिए। लोक व्यवस्था को भंग करने की छूट किसी को नहीं दी जानी चाहिए। एक अनुशासित जीवन ही, एक नियमित और संयमित जीवन ही हमेशा किसी समाज को और किसी भी राष्ट्र को आगे बढ़ा सकती है। और ये नियमित और संयमित जीवन ने ही उत्तर प्रदेश के परसेप्शन को बदला है, उत्तर प्रदेश के अंतर के बारे में देश और दुनिया की धारणा को बदला है। और आज धारणा को और मजबूती के साथ आगे बढ़ाने के लिए हम सब संकल्पित होकर के कार्य कर रहे हैं। मेरा गोरखपुर वासियों से एक अपील होगा, हर परिवार अपने परिवार के, हर नागरिक अपने परिवार के हर सदस्य के नाम पर एक पौधा जरूर रोपित करे। एक पेड़ अपने परिवार के प्रत्येक सदस्य के नाम पर, कहीं भी आपकी स्वयं की जमीन हो, सार्वजनिक जमीन हो, पेड़ लगाना और उसकी सुरक्षा भी करना है। प्रदेश में पहली बार 9 प्रशिक्षण संस्थानों में 73 आउटडोर एवं टर्न आउट हेतु 3 नर्सरी स्थापित की गई। इसके फलस्वरूप पुलिस प्रशिक्षकों की टीम में विशेष सुधार परिलक्षित हो रहा है। प्रथम बार प्रशिक्षण संस्थानों में स्टेट ऑफ द आर्ट साइबर क्राइम फॉरेंसिक ट्रेनिंग लैब की भी स्थापना की गई, जिसमें आधुनिक साइबर टूल्स के संबंध में प्रशिक्षण दिया जा रहा है। गोपाल धन सिंह गुजर
अत्याधुनिक पुलिस ट्रेनिंग सेंटर टीटीएस मेरठ को अत्याधुनिक स्टेट ऑफ आर्ट हाईटेक प्रशिक्षण केंद्र बनाया जा रहा है। इस हाईटेक प्रशिक्षण केंद्र पर साइबर अपराध के अलावा फॉरेंसिक ड्रोन के प्रशिक्षण की व्यवस्था ये भी प्रदेश में पहली बार होने जा रही है। ड्रोन के प्रशिक्षण के लिए प्रदेश में पहली बार प्रशिक्षण केंद्र भी बनेगा। समस्त प्रशिक्षण संस्थानों को चित्रित कर वहां पर फायरिंग आर्म्स सिमुलेटर तथा ड्राइविंग सिमुलेटर की स्थापना भी प्रस्तावित है, ताकि पुलिस बल की कार्य क्षमता में वृद्धि हो सके। प्रदेश में पहली बार यूपी एसएसएफ का जेल वार्डन के प्रशिक्षण की व्यवस्था भी प्रारंभ की गई। मेरा मानना रहा है कि दक्ष और प्रशिक्षित पुलिस बल उच्च मनोबल के साथ जब कार्य करेगी तो अपने पूरे मनोयोग और निष्ठा के माध्यम से पूरे प्रदेश की छवि को सुधारने में बड़ी भूमिका का निर्वहन कर सकती है। और उत्तर प्रदेश के साथ भी यही हुआ। 5 वर्ष के अंदर उत्तर प्रदेश के बारे में जो देश और दुनिया की धारणाएं थी, उन धारणाओं को आज हम लोगों ने बेहतरीन कानून व्यवस्था के माध्यम से पूरी तरह बदलने का कार्य किया है। आज हर एक व्यक्ति इस बात पर गौरव की अनुभूति कह सकता है। 5 वर्ष पहले जिस उत्तर प्रदेश के युवा को उत्तर प्रदेश के बाहर जाकर के अपनी पहचान छुपाने के लिए मजबूर होना पड़ता था, आज उत्तर प्रदेश का नौजवान बड़े गौरव के साथ कह सकता है कि मैं भारत के हृदय स्थल उत्तर प्रदेश का निवासी हूं, क्योंकि उत्तर प्रदेश ने विगत 5 वर्ष के अंदर बेहतरीन कानून व्यवस्था के माध्यम से अपनी छवि को परिवर्तित करने का जो कार्य किया है, आज उसकी सर्वत्र सराहना होती है। यह तब संभव हो पाया जब हमारे पुलिस और पीएससी बल के सभी कार्मिकों ने पूरी निष्ठा और पूरे मनोयोग के साथ नेशन फर्स्ट की अपनी प्रतिज्ञा के अनुरूप कार्य करते थे, कुछ बेहतर परिणाम थे। आज वही कारण है कि विगत 5 वर्ष के अंदर बेहतरीन कानून व्यवस्था का परिणाम प्रदेश में बेहतरीन निवेश और प्रदेश के अंदर उसके माध्यम से रोजगार सृजन की जो अनंत संभावनाएं विकसित हुई। उत्तर प्रदेश के अंदर हर एक तबके के मन में सुरक्षा का जो भाव पैदा हुआ, आज वह देखते हुए बनता है। और अभी नई सरकार के गठन के 100 दिन के अंदर जो बेहतरीन परिणाम आए हैं, और लोगों के लिए और भी पूरी दुनिया के लिए, पूरे देश के लिए बहुत बड़ा आश्चर्य का विषय है कि अलग अलग स्थानों पर हो सकता है देश में कहीं कोई बात रही हो, लेकिन उत्तर प्रदेश के अंदर शांति और सौहार्द पूरी मजबूती के साथ यहां पर देखने को मिला। जो पहले उत्तर प्रदेश के बारे में कहा जाता था यहां नित्य नए दंगे होते हैं, विकास नहीं दंगों पर फोकस होता था, आज उस छवि से उत्तर प्रदेश उभर चुका है। विगत 5 वर्ष के अंदर एक भी दंगा न होना, विगत 5 वर्ष के अंदर बेहतरीन निवेश की संभावनाओं को उत्तर प्रदेश के अंदर जन्म लेना, उत्तर प्रदेश के अंदर उसके माध्यम से लाखों नौजवानों को रोजगार की सुविधाएं उपलब्ध होना, ये सभी कार्य क्रमबद्ध तरीके से आगे बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं। और आज उत्तर प्रदेश के अंदर प्रत्येक नागरिक के मन में एक विश्वास भरा है, और वो विश्वास है कि अगर हम कानून का सम्मान करेंगे तो कानून भी हमें संरक्षण देगा, और उसी कानून के राज की स्थापना के लिए हमारे सभी जवानों को
अपनी पूरी निष्ठा के साथ, पूरे मनोयोग के साथ कार्य करना है। तो यह उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, जिन्होंने उत्तर प्रदेश की कार्यशैली और उत्तर प्रदेश को कैसे उत्तम प्रदेश बनाना है वो भी बता दिया है, और क्या कुछ किया है कार्रवाई को लेकर, और जो उनकी एक सख्त तरीके की जो आइडेंटिटी बनी हुई है, एक ऐसा व्यक्तित्व बना हुआ है कि वो अपने डिसीजन जितने भी स्ट्रिक्ट तरीके से लेते हैं, सख्त कार्रवाई करते हैं, उसे लेकर किस तरह से उत्तर प्रदेश में ज़रूरी हो जाता है दंगों को कंट्रोल करने के लिए। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किस तरह से उत्तर प्रदेश में दंगइयों को कंट्रोल किया, ये सब बताया है। अब इस बारे में आप क्या सोचते हैं, ये सब आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, और ऐसी खबरें देखने के लिए आप देखते रहिए 4 PM। मैं निधि मिश्रा, नमस्कार।